Assalamu alaikum kids and my viewers. Very warm welcome once again on my YouTube channel. In today's video lecture, I will teach you some words name in English and Urdu. If anyone who have new on my this YouTube channel, please don't forget to subscribe my channel. Now let's start today's lesson. Let's go. This is chicken. उर्दू में इसको कहते हैं चूज़ा. This is chicken. उर्दू में इसको कहते हैं चूज़ा. This is kite. उर्दू में हम इसको कहते हैं चील. This is kite. उर्दू में हम इसको कहते हैं चील. This is peacock. उर्दू में हम इसको कहते हैं मोर. This is peacock. उर्दू में हम इसको कहते हैं मोर. This is lark. उर्दू में इसको कहते हैं चंडोल. This is lark. उर्दू में इसको कहते हैं चंडोल. This is cock. उर्दू में इसको कहते हैं मुर्गा. This is cock. उर्दू में इसको कहते हैं मुर्गा. This is peahen. उर्दू में इसको कहते हैं मोरनी. This is peahen. उर्दू में इसको कहते हैं मोरनी. This is coot. उर्दू में इसको कहते हैं मुर्गाबी. This is coot. उर्दू में इसको कहते हैं मुर्गाबी. This is ostrich. उर्दू में इसको कहते हैं शुतुरमुर्ग. This is ostrich. उर्दू में इसको कहते हैं शुतुरमुर्ग. This is pigeon. उर्दू में इसको कहते हैं कबूतर. This is pigeon. उर्दू में इसको कहते हैं कबूतर. This is crow. उर्दू में इसको कहते हैं कौवा. This is crow. उर्दू में इसको कहते हैं कौवा. This is owl. उर्दू में इसको कहते हैं उल्लू. This is owl. उर्दू में इसको कहते हैं उल्लू. This is quail. उर्दू में इसको कहते हैं बटीर. This is quail. उर्दू में इसको कहते हैं बटीर. This is cuckoo. उर्दू में इसको कहते हैं कौवी. This is cuckoo. उर्दू में इसको कहते हैं कौवी. This is parrot. उर्दू में इसको कहते हैं तोता. This is parrot. उर्दू में इसको कहते हैं तोता. This is sparrow. उर्दू में इसको कहते हैं चूड़िया. This is sparrow. उर्दू में इसको कहते हैं चूड़िया. This is dove. उर्दू में इसको कहते हैं फौख्ता. This is dove. उर्दू में इसको कहते हैं फौख्ता. This is partridge. उर्दू में इसको कहते हैं तीतर. This is partridge. उर्दू में इसको कहते हैं तीतर. This is starling. उर्दू में इसको कहते हैं मीना. This is starling. उर्दू में इसको कहते हैं मीना. This is swallow. उर्दू में इसको कहते हैं अबाबील. This is swallow. उर्दू में इसको कहते हैं अबाबील. This is vulture. उर्दू में इसको कहते हैं गिद्ध. This is vulture. उर्दू में इसको कहते हैं गिद्ध. This is hoopoe. उर्दू में कहते हैं hoopoe और हुदहुद. This is hoopoe. उर्दू में कहते हैं hoopoe और हुदहुद. This is bat. उर्दू में इसको कहते हैं चमगादड़. This is bat. उर्दू में इसको कहते हैं चमगादड़. This is hog. उर्दू में इसको कहते हैं बाज. This is hog. उर्दू में इसको कहते हैं बाज. This is goose. उर्दू में इसको कहते हैं hens. This is goose. उर्दू में इसको कहते हैं hens. This is pheasant. उर्दू में इसको कहते हैं चकोर. This is pheasant. उर्दू में इसको कहते हैं चकोर. This is nightingale. उर्दू में इसको कहते हैं बुलबुल. This is nightingale. उर्दू में इसको कहते हैं बुलबुल. This is crane. उर्दू में इसको कहते हैं सारस. This is crane. उर्दू में इसको कहते हैं सारस.